نہیں جی ذرا افتتاح کریں السلام علیکم کریں آپ آ رہے ہیں ابھی جی السلام علیکم ناظرین میں کامران عباس آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں جیسا کہ آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ابھی آپ کو شوق کروائیں گے تو اس وقت ہم آپ کو شوق کروائیں گے ان کبوتروں کا جنہوں نے وہ ٹرافیز ساری جیتی ہیں ارباب صاحب کے کبوتر اور دانش صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں اور ڈاکٹر زاہد صاحب بھی ہیں اور عمران صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی ہیں تو ان کی طرف چلتے ہیں سب سے پہلے دانش صاحب سے بات کرتے ہیں دانش بھائی یہ کون کون سے کبوتر یہاں پہ آپ جی ہمیں دکھائیں گے اب سر ویسے تو مجھے شوق ٹیڈی کبوتروں کا ہی ہے لیکن بریڈ جو ہے وہ ساری چلتی ہیں ضروری ہوتا ہے بالکل ہاں جی ضروری ہیں تو کراس کے لیے ساری بریڈیں لگانی پڑتی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ کراس میں ہی سارے اڑتے ہیں ٹھیک ہو گیا تو چند ایک بریڈس کے کبوتر ہیں وہ آپ کو شوق کروائیں گے انشاءاللہ مزہ آئے گا ٹھیک ہو گیا عمران بھائی جی سر جی السلام علیکم جی سارا بندے جتنے بھی سن رہے جان دیں سب تو پہلا جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر زید کا اسی شوق کر رہے جی زیادہ لائک کر رہے ٹیڈی کبوتر بٹ صاحب کراس کرتے ہیں اپنے گولڈن کبوتر نے کچھ تو گولڈن کبوتر کراس کرتے ہیں ساری پرانی نسل ہے 62 نمبر اچھا وہ بھی لال آنکھ استاد سہیل انصار خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا جی لاہور سے اس وقت تو ہم لال آنکھ سے ابتدا کریں گے بٹ صاحب لال آنکھ جو جی لال آنکھ جو ہے نا ہمارے پاس سے تقریباً 18-20 سال سے ہے یہ جس کو مطلب ڈب والا کبوتر تھا وہ کافی اڑا ہے وہ تو اس کے جتنی بھی ہم نے بریڈ بنائی ہے اس کو کراس دے رہے ہیں ٹیڈیوں کے ساتھ اچھا تو ماشاءاللہ بہت ہی زبردست رزلٹ آ رہے ہیں جی تو 3-4 نسلیں ہمارے پاس پرانی ہیں کافی 18-20 سال سے تو یہ بٹ صاحب کی بہت محنت ہے انہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھے بنائے ہیں آگے سے اڑتے بھی ہیں بریڈنگ لائن میں بھی وہ رکھتے ہیں ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ جی آپ کے سامنے ہی ہیں ابھی دیکھتے ہیں جی کبوتر ان کے اور اس وقت ہمارے ساتھ استاد ادریس امان صاحب بھی ہیں اور استاد عنایت اللہ خان ٹمٹم بھی ہیں امتیاز خان زبیر سرور شہزاد خان اور بہت سے لوگ ہیں عسکری پیجن کلب تو ہم شروع کرتے ہیں یہ کون پکڑے گا علی بٹ صاحب کبوتر لے کے آئے ہیں لوگ زیادہ ہوتے جائیں گے تو مزہ آئے گا راج بھائی انڈیا سے بھی ہیں جی ہمارے ساتھ ویلکم جی راج بھائی انڈین گجرات سے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی مجھے پاکستان کے کبوتر بہت پسند ہیں اور میری خواہش ہے کہ میں پاکستان آ کے شوق کروں کرا رہے ہیں جی شوق پکڑیں جی اب اے بھی کوئی پھاڑ لے کہ تو چلو تسی بٹ صاحب آپ تو بولیں گے نا ادھر ہی بس ٹھیک ہے یہ جی کبوتر ہے پہلا یہ سر نسل ہے جو 62 عمران یہ جو 62 جو اس کی بیس جو ہے نا ڈب والا اچھا یہاں بیٹھے ادھر تھوڑا ادھر جی سر آئیے نا بیٹھ کے کر لیں شوق ہے ہاں بیٹھ جاتے ہیں کبوتر ہی دکھانے نا ابھی یہ دیکھیں جی یہ 62 نمبر کبوتر ہے ہاتھ نہیں لگانا پڑے گا بابر بھائی چیک کریں یہ بھی 62 ہے جی یہ اور حسن علی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں لیں سر آپ کا نام بھی لے لیا سر مین بریڈ ہے سارے اچ پندی اے بابر بھائی اے کاکے نے دیکھے سر ماشاءاللہ جی محمد محسن صاحب حکم کریں دیکھیں جی اس کا بھی پر بہت اچھا بہت زبردست پر یہ دیکھ کے پھر دوبارہ پرانی چھت پہ چلے گئے ہم جہاں سے ابھی آئے ہیں مزہ آئے گا آپ کو بہت زبردست جی منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں آپ کو شوق کروا رہے ہیں اس وقت شارجہ سے اور ارباب عظیم صاحب کے کبوتر یہ آپ کو امید کرتے ہیں پسند آئیں گے کبوتر یہ دینے یہ لال آنکھ کے کبوتر ہیں جی کیا بات ہے اس کبوتر کی
अभी देखो चीता क्लियर हो रहा है, लेकिन वो लाइट की थोड़ी कमी है यहाँ पे। इमरान लाइट मार है ना? बारल बार नहीं, वो मोबाइल की लाइट से ना कलर अजीब हो जाता है कभी। अच्छा? ये देखिए। अच्छा लाइट मार के चेक करा बाबर भाई, एक गौर तलब कबूतर आपको दे रहा हूँ। ये जरा कबूतर चेक करें, ये भी एक अच्छा ये दे दे। और इसके बारे में आपने कमेंट भी करना है बाबर भाई। गोल्डन मिलते हैं ये कमरान भाई, ये जो कबूतर अभी दिखा रहे हैं ना जो आपके हाथ में, ये खुद जेठ में उड़ा है। ये तकरीबन 6:30 तक बैठा हुआ है, बाद में जोड़े में लगाया है। अच्छा हाँ, ये मेरा जेठ गर्मियों का, वो क्या देखो गोल्डन 62 मिल जाते हैं तो फिर बन जाए। यार ये देखें, बहुत अच्छा कबूतर है, जोड़ों में लगा, ठीक हो गया। कमरान भाई ये बात बोले, अरबाब साहब का फेवरेट कबूतर कौन सा ब्रीड जो है, मतलब बाट? अच्छा बंदा फेवरेट दानिश भट्ट साहब, बिल्कुल जी। दो जोड़े में पसंद आया ना, मैंने टैडी उड़ा के फिर शाम को काट के भी शाम को दे पांच। हसन जट साहब अमेरिका से, बहुत जबरदस्त कबूतर है। दिखाई ये मेरा इसी का भाई है, ये जो आपने कबूतर देखा ना इसका सगा भाई है। ये माशाल्लाह जेठ में 5:30-6 इसका टाइम है, ये रंग लगा हुआ है, उड़ा हुआ कबूतर है। कबूतर पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा सर। ये बहुत सारे कबूतर नीचे आके ये 5वें महीने में तकरीबन काफी सारे कपड़े, 5वां महीना मई में 62 मेन बड़ी मां ऐ दिखानी है, ऐ भी दिखाना है, ऐ दिखाना है। तू दिखा के उधर चल के जाना बाबर भाई, ऐ देखिया पठा छत को ला के मोड़, ऐ जेठ च अगर कोई कबूतर लग गया ना छत दे कोल दे नाल पता नहीं, मैंने तो नहीं सुना कि जीरे कबूतर नहीं उड़ते। सही बात है, जीरा अच्छा होता ना, कौन कहता नहीं होता जीरा अच्छी ना, लोग इन चीजें पसंद नहीं करते, रंग की वजह से नहीं करते। रंग लोग कहते हैं रंग की वजह से, रंग 62 और गोल्डन जब मिलाता हूँ तो फिर ये बन जाते हैं कलर। 62 और गोल्डन जो हमने देखे हैं, उनको मिलाने से तो ये बन जाता है। अच्छा ये मतलब ज्यादा 62 के पीछे चला जाता है, क्यों? उसके बैक डबल है, एम आता है 62 जी। नवीद अहमद साहब बहुत शुक्रिया, ढंगी बलोच साहब भी हमारे साथ हैं जी, बलोचिस्तान से। दिखाएं जी कबूतर, देखते हैं क्या बात है। ये तो वही मादी है ना बड़ी, ये अभी आई है। वो कह रहे हैं शाहजी, कह रहे हैं रात की वजह से आईज क्लियर नहीं है। आईज क्लियर नहीं आ सकती, 62 दी है ना पट्टी बड़ी यहाँ करें।
नहीं क्लियर नहीं आई अभी होगी खुडे के अंदर चले अंधेरा साथ दे रहा है अगर आप इस कमरे में आ जाएं तो रोकूंगा ओथे दे मनाना सुन नहीं नहीं बड़ी देर तक हमें फिर वहां पे इंतजार करना पड़ेगा कबूतर लेने गए हैं लेके आए हैं डॉक्टर है ना गल फिर नहीं ये रात के अंधेरे में शौक हो रहा है सर इस वजह से अब फील हो रहा है क्या करे मुश्किल है अभी सही है थोड़ी सी पहले से फराज तूर साहब रात के वक्त में कबूतर का नूर वैसे भी फैल जाता है बावर भाई ये नहीं ये कबूतर लें जी अंदर चलते हैं सर हम तो कोशिश पूरी कर रहे हैं चलते हैं इसको सीधा तस्वीर क्लियर नजर आए इंशाल्लाह हम कुछ देखते हैं आए यहाँ पे मजा आएगा जी मंथली आइफ्लाइन पिजन मैगजीन के सेगमेंट उड़ान या पहचान में आपका दोस्त आपका होस्ट कामरान अब्बास आपको शौक करवा रहे हैं इस वक्त जनाब अरबाब अजीम साहब के कबूतरों का शारजा से और उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आएंगे बहुत ही शानदार कबूतर है कोशिश हमारी पूरी है ये दिखाएं पहले से बेहतर है हाँ कुछ बेहतर है जरा अपना इंटरनेट ऑन करके भी देखिएगा कि नेटवर्क का प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा कुछ तो यार नेटवर्क का प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा देखिए जरा ना हैं यार उधर धुंधला तो नहीं आ रहा धुंधला धुंधला तो नहीं आ रहा धुंधला वो कह रहे हैं जी बेहतर हुआ वीडियो देखें सही आ रही है कि डब्बियां डब्बियां से आ रही है वो बंद करन गया ना ओपन है काम से और ये ओपन है असली ये यूज नहीं हो रहा सुने देखी तेज हो जाएगा ओदी वजह तो होता डब्बियां डब्बियां तो नहीं आ रही जी डब्बियां डब्बियां बस वो ना आए धुंधली इसलिए नजर आ रही डाटा तो कुछ नहीं काम की वजह से हॉटस्पॉट से कर ले नहीं अगर डब्बियां नहीं आ रही फिर तो ठीक चल रहा है अगर आप ठीक है ठीक है सिर्फ वो अंधेरे वाला रोला है वो कह रहे हैं ठीक है बिस्मिल्लाह करें बेहतर है नेटवर्क का इतना कौन कह रहा है जी वो कह रहे हैं नेटवर्क का प्रॉब्लम नहीं सही था बात साहब ठीक हो गया सर ठीक हो गया फैसल भाई ठीक हो गया ये देखें जी इसकी बिल्कुल शफाफ आंख है सफेद आंख है सलारा कबूतर ये टेडी कबूतर ये कौन से कबूतर हैं जी आपके नंबर वाइज आप बताएं सर ये नंबर वाइज तो इनको 10 नंबर ही कहते हैं अच्छा यहाँ के 10 नंबर अच्छा बड़ा माशाल्लाह बहुत जबरदस्त कबूतर है इसके बड़ी वसी बगल का कबूतर हाँ क्रीज में दूसरा पकड़ हाँ जी ये भी उसी का भाई है जो अभी देखा सब भाई हैं ये कम हो गया ना लोग फैमिली वाले कौन भाई ये तो कर रहे हैं ऊपर एक 11 कबूतर देखा 11 कबूतर जी अभी दिखाते हैं 11 कबूतर कौन सा सलारा सलारा ये पकड़ा ये
ये वाला तो नहीं है जी, ये देखिए ये होगा फिलहाल। अच्छा लोगों को भी शौक है ना गहरे गहरे कबूतरों का, सलाह रहा हूं कि बड़ा शौक है लोगों को। ये देख बड़ा मजबूत है, बहुत इसको कमेंट वाले लाइक और दिल इस कबूतर को, इस कबूतर को आए हैं जी, जी लाइक आए हैं, लाइक बहुत ज्यादा है। क्या बात है जी, मैं फिर एक दफा फिर देख ली, बड़ा अच्छा काम रहा है, रिजल्ट है बहुत जबरदस्त, तो होना भी चाहिए। वो इसी का पट्टा पीछे, ये हाँ ये बच्चा करें जरा इसको, ये इसका पट्टा, ये देखें जी इसी कबूतर का पट्टा है ये वाला, जी एक और कबूतर, ये भी इसका भाई है नहीं, वो ये दूसरों का जो पहले देखे हैं, ये चोइसा वाले भी, हाँ जी ये चोइसा वाले, मंथली हाई फ्लाइंग पिजन मैगजीन के सही उड़ाने पहचान में आपको शौक करवा रहे हैं शारजा से। नाइस अरबाब अजीम पूछ रहे हैं प्राइस की कितनी है सर, ये हमने बेचने के लिए रखा है, ये हमारा शौक है। सॉरी अतीक जट साहब, प्राइस इसकी बहुत ज़्यादा है सर, क्यों, क्योंकि ये इनका उड़ता हुआ कबूतर है और जो घर के रिजल्टेड कबूतर होते हैं उनकी कीमत जो है अदा नहीं की जा सकती, क्योंकि उनसे प्यार भी हो जाता है, अपना प्यार अपना इश्क आप उस, वो कह रहे हैं कि एक बार वो फिर कबूतर दिखाएं, सईद मोहम्मद दानिश साहब कह रहे हैं। कौन सा कबूतर कह रहे हैं जी, छापेदार ने, ठीक है सर आपको दिखाते हैं जरा, क्या बात है, एक मिनट, नस्ल दर नस्ल बच्चे उड़ेंगे इसके, इसके बच्चे भी बच्चे उड़ाएंगे इंशाल्लाह। ये जरा बाबर भाई को दिखा देना, दिखाता हूँ बच्चे, ये भाई के हाथ दे देंगे, दे ले जाएंगे बाबर भाई, देखना जरा कूट, ये बहुत जबरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह। प्लीज कॉल मी, सॉरी कौन है जी, नाइस इरफान डार, इरफान डार साहब अभी हम शौक करवा रहे हैं और कोशिश करेंगे जी आपको जरूर कॉल करें। ये वाला कबूतर था, सलाम कामरान भाई और साहब, ये देखें जी, ये वालेकुम सलाम, ये ले सारे वो आपको दिखा दिए, ये सलाड़ा कबूतर दोबारा, भाई ने मेरे लिए कहा था कि हमने दोबारा देखना है, तो ये ले, ये ले, ये ले सर, रुकेगा नहीं, आपको शौक करवाते हैं जी, बहुत शानदार। अच्छा ये जो आपके जितने कबूतर हैं सारे रिजल्टेड हैं सर, ये नीचे जितने भी कबूतर हैं सब रिजल्टेड है, और ये सब एक ही ब्लड है, ये जितने टैडी आपको नजर आ रहे हैं कबूतर, ठीक हो गया, एक ही ब्लड, एक ही ब्लड, और एक कबूतर की औलाद है ये, आगे मादियां चार मादियों से डिफरेंट। सर हम शारजा में हैं, अदरीस अवान साहब, अरबाब अजीम मजरा, इस छत का नाम जो है, और ये कौन से उस्ताद का नाम, सॉरी मानी भाई को बता रहे थे किस उस्ताद के नाम से उड़ती है ये छत, ये सर मजरा अजीम, अजीम के नाम से, नहीं नहीं एक और वो नाम बता रहे थे एंड पे, उन्होंने कहा जेलम साहब, जेलम से नहीं है मानी भाई, ये यहाँ लोकल जो नाम देते है ना हम लोग वो खलफान मुगलेता के नाम से, खलफान मुगलेता, ये सर इसकी बेस है इन टैडियों की, इसी से सारे बने, ये परदादा इनका, इसको ये सारे कबूतरों में, सब कबूतरों के पीछे गहरे कबूतर क्यों होते हैं, बस ऐसे ही होता है, कहते हैं फकरे गुल है तो वो दिखाएं, फकीर गुल यहाँ पे नहीं होंगे, फकीर गुल है सर कबूतर जी सर है, वो हम आपको भी दिखाते हैं, ये ले एक ही पट्टा है मेरे पास सर, ये स्टफ सारी है मेरे पास, और ऐसा मजा आएगा, फकीर गुल का भी करवाते हैं शौक, ये खुद भी जेब बाबर भाई को बाबर का सलाम कहना, भाई बाबर भाई को बाबर का सलाम कहना, ठीक है भाई जी, यार क्या बात है इसके ऊपर कि ये सबसे ज्यादा पसंद आने सर, बाबर भाई की तरफ से वालेकुम सलाम,
نہیں جی یہ فقیر گل کبوتر ہے سر یہ لیں جن بھائیوں نے کہا تھا کہ فقیر گل دیکھنا ہے تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ نے فقیر گل کو دکھانے کا پھر طریقہ بھی پورا کرنا سر اس کا ٹیڈی سے کوئی تعلق نہیں ہے فقیر گل یہ جن لوگوں کو پہچانا ہے تو وہ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ فقیر گل ہے کیونکہ اکثر لوگ تو ان کو ٹیڈی کہتے ہیں فقیر گل کبوتر زیادہ تر بٹیرے کہلاتے ہیں بٹیرے لوگ جو ہے نا ان کو یہی کہتے ہیں یہ دیکھیں نہیں لوگ یہ کاٹے دیر کہتے ہیں علی والا اور ٹیڈی کا کراس ڈالا ہوا ایک اور کبوتر ہوتے ہیں وہ بڑے وہاں پہ کراس ہوتے ہیں کراچی میں وہ بڑے ٹیڈی ٹائپ لیکن وہ بھی ٹیڈی نہیں ہے یہ کبوتر میں دیکھا نہیں دیکھا یہ اب دیکھیں گے آپ اچھا پہلے نہیں دیکھا یہ ماشاء اللہ جیٹ میں اڑا ہوا یہ بھی اچھا جی ایک چیز اور بڑی مزیدار کہ یہاں پہ بہت زیادہ تعداد نہیں ہے تو بڑے سلیکٹو کبوتر انہوں نے بڑا سلیکٹو جو ہے وہ اور اس کے بعد ان کو زیادہ اچھا یہاں پہ جو لگڑ بیری ہے اس کا کیا حساب کتاب ہے جی کہ بہت زیادہ ہے سر زیادہ ہے لیکن یہ ہے کہ کبوتر اس طرح کے ہیں یہ ڈوب جاتے ہیں تو وہ پھر اتنا وہ اتنا جو ہے نا پکڑ نہیں سکتا ہے اس کا اٹیک اتنا نہیں ہوتا اچھا بہت مزیدار کبوتر بہت شاندار جی بڑا مزہ آ رہا ہے ان کے کبوتر دیکھ کے بلاول کبوتر بہت شاندار کبوتر ہمیں دکھا رہے ہیں یہ جگہ کون سی ہے جی یہ انڈسٹریل ایریا 2 سے ہیں شارجہ انڈسٹریل ایریا 2 یہ بھی کبوتر بہت اچھا لگے گا جی آپ کو یہ برانڈیڈ کبوتر ہے سر اچھا دانش بھائی جی جی آپ ماشاء اللہ یہاں پہ شاپ کر رہے ہیں اور آپ نے دو جگہ پہ دو چھتوں پہ آپ ہمارے ساتھ رہے ہیں بالکل سر ٹھیک ہے تو بڑے اچھے کبوتر آپ دکھا رہے ہیں اس وقت تو ایک چیز آپ سے ذرا ادھر کریں نا کوئی ایک دو سوال کر سکتے ہیں ہم سے مطلب آپ کیا چیز دیکھ کے ایک کبوتر کو لیتے ہیں فرض کریں ہم جاتے ہیں خریدنے تو ہم سب سے پہلے کیا چیز دیکھیں گے کہ نئے شوقین جو ہوتے ہیں نا ان کے لیے نالج کی بات ضرور فرسٹ آف آل سر پہلی تو بات یہ ہے کہ جو میں اپنی بات کروں گا جسم کا کبوتر کا جو کبوتر کا جو جسم ہے نا اس سے کمپرومائز نہ کریں آپ بالکل صحیح وہ پرفیکٹ ہونا چاہیے اسی لیے کہا ہے نا کہ آپ کے کبوتر کے جسم آپ یہ پٹھی دیکھیں یہ نروں کی طرح ہے ماشاء اللہ لیکن ویٹ لیس ہے بالکل ٹھیک ہے اس کا میرے پاس ماشاء اللہ شام رزلٹ ہے جو کبوتر بڑا دکھایا آپ کو یہ اس کی پرپوتی ہے یعنی اس کے بیٹے کے بیٹے کی بیٹی ہے اچھا ہاں جی وہ جو ٹیڈی جالدار سا بڑا کبوتر جو آپ کو دکھایا اب آپ اس کا جسم دیکھ لیں اور یہ چوتھی پیڑھی میں ہے اور اس کے جسم کو آپ دیکھیں یعنی کہ آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ باڈی سٹرکچر جو ہے باڈی سٹرکچر کبوتر کا پہلے فرسٹ ہے پریورٹی اس کے بعد کبوتر کا پر ہے اور اس کی آنکھ ہے جی خرم شہزادہ صاحب بہت شکریہ پہلے باڈی آ گئی پھر پر آ گیا پھر اس کی آنکھ ہے اچھا کیا کہہ رہے ہیں جی سعودی جدہ سے بھائی کو میرا سلام دینا کون سے کامران بھائی جی وعلیکم السلام خرم شہزادہ صاحب بہت شکریہ آپ کا اور کوٹ عبد المالک سے ان کا تعلق ہے جی یہ دیکھیں جی یہ بٹ صاحب کا نچوڑ ہے جی یہ دیکھیں جو اتنی آگے جا کے بھی رزلٹ دے رہے ہیں سر آخر ان میں کچھ ہے تو دے رہے ہیں اچھا بہت زیادہ سخت اور مضبوط کبوتر ہونا چاہیے دیکھیں اگر نر آپ بہت زیادہ سخت پسند کرتے ہیں یہ میں دوسروں کی بات نہیں کر رہا اپنی کریں میں ایکسپیرینس پر ایکسپیرینس جو میں کرتا ہوں تو مادہ جو ہے جو اب آپ کے ہاتھ میں آئی ہے ایسی ہونی چاہیے ایسی ہونی چاہیے اچھا اس مادہ کے ایک اور چیز آپ لوگوں کو بتاؤں جی کہ اس کی اب میں آنکھ دکھا رہا ہوں نا تو یہ چیز جو ہے اس کی یہاں سے اندازہ ہو رہا ہے کہ ایک تو بالکل ڈفرینٹ گف اس پہ جو ہے نا بہت زیادہ یہ گوئی ہے پوری گوئی ریشم اور لکڑ جو ہم مثال دیتے ہیں وہ چیز ہے یہ مادی جو بالکل بہت زبردست ملائم ترین خوبصورت سر مادہ کا مین کردار ہے کبوتر بازی بالکل صحیح
मादा अगर आप अच्छी सिलेक्ट करेंगे तो आपके कबूतर अच्छे बन जाएंगे। बिल्कुल सही, ये भी मादा जी। अच्छा, मादा का वाकई मादा होना बहुत जरूरी है। हाँ जी सर, लड़की लड़की लगनी चाहिए, लड़का लड़का लगना चाहिए। ऐसे ही बिल्कुल, क्या बात है, बहुत खुशी जो आपने पट्टी छोड़ी है। फहद सुलेमान कह रहे हैं कॉल कॉल प्लीज। सर अभी हम शौक करवा रहे हैं, शौक के दरमियान में, इसलिए किसी को कॉल पे नहीं लेंगे। शारजा में हमने रोज रोज नहीं आना, इसलिए शारजा के शौक पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे, ताकि आप लोगों को एक बेहतरीन शौक देखने को मिले। और ये मादी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, छोड़ के देखें। अच्छा, इस मादी को भी बहुत लाइक मिले हैं। इस मादी को भी दिखाएं जरा, ये मादी, इसको और लाइक मिलेंगे। जरा हल्का सा हाथ करें इसको, आगे करें, ये बस बस ठीक है, ठीक है, खड़ी रहें, ठीक है। वाह वाह वाह, ये यहीं खड़ी होगी, यहीं खड़ी होगी। वाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त रंग भी उसका पूरा, ये देखिए। अच्छा, ये कौन से कबूतर हैं? मादी है सर, ये डब वाले और टैडी मिक्स है। इतना लंबा मुंह जी, क्या बात है, इतना रिजल्ट है माशाल्लाह। छोटे छोटे बच्चे आसमान को जाते हैं, लेकिन वापसियाँ पूरी हैं। मैंने आपको कहा जिस्म से कोई कम्प्रोमाइज नहीं है, ये इसके बाद ये पांच नंबर पट्टी पकड़े, ये देखें, इसको भी छोड़ के देखें, ये क्या कहती है। अच्छा जी, आपको यहाँ पे अब क्योंकि काफी देर होगी, तो एक सियालकोटी कबूतर पहले दिखाते हैं, चेंज करते हैं थोड़ा। हाँ, ये वो कबूतर काले मुंह वाला पकड़ा है, वो अंदर घुसा है, वो भी मेन कबूतर है मेरा, जो आप बाबर भाई को कह रहे थे दिखाना है। पकड़ के मजा आएगा आपको एकदम, ये इसके बच्चे निकले हुए हैं, वो कबूतर निकले साहब। ये चेक करें जरा इसका स्ट्रक्चर, ये क्या कहता है, बटर ने कोई कम्प्रोमाइज किया हुआ इनके साथ। ये ओरिजिनल कबूतर है सर, कोई क्रॉस नहीं है इसमें। और आपने इसको किसमें क्रॉस किया? मैंने इनको जेनुइन लगाया हुआ, ये मादा है उसकी, वो सामने देख, ये ओरिजिनल जोड़ा लगाया। मैंने इनको गोल्डनों में क्रॉस किया था अपने, मेरे पास ऊपर पांच छह पट्ठे हैं इनके, आउटस्टैंडिंग रिजल्ट है, आउटस्टैंडिंग। ये मतलब आपके काले मुंह वाला जोड़ा आपने जो है वो प्योरिटी में लगा है, वो मादा। ये नारा जी, ये उनको भेज दें, वो मादा पीछे ही है, ये और देखें कैसी इसकी मादी। और क्लास जी कामरान भाई बहुत शुक्रिया जी, ये देखें जी, ये उसकी मादी है, ये मादा, ये ओरिजिनल जोड़ा लगा हुआ, बच्चे इनके थोड़े काटेंगे फिर आगे क्रॉस करेंगे। मादी भी काले मुंह वाली जी? काले मुंह वाली मादी सेम है। अच्छा, इसको देखें जी, मादी को मुझे थोड़ा थोड़ा शक है छत वालों का, ये काले मुंह वाली और छत वाली, ये कह सकते हैं आप, मुझे सही था? बिल्कुल सही है, ठीक है, कभी कभी एक्सपीरियंस बोलने लग जाता है, लेकिन बहुत जेन्युइन मादी। नहीं नहीं, वो नहीं बात, और ये बच्चे भी उस काले मुंह वाले पे जाएंगे, ये बच्चे देखें, ये इधर ही है दोनों, ये दो छुपे हुए हैं, ये लें जी। बाबर भाई नूं दिखा दो, मैं बाबर भाई, ए मादी आ रही सर, ए जोड़ा ला सर जी, ए बच्चे जेठ च माशाल्लाह, ए मादी लगी मरने, लाइट ऑन करके जरा मादी दी अख दिखाई दे बाबर भाई, लाइट ऑन करके देखना जरा अख दी मादी दी। ये सर बड़ा रिजल्टेड है, अंडों पे तो नहीं, ये मादी है, वो ही ना अंडों पे, अंडों पे, अंडों पे एक अंडा दिया, ये बाबर भाई का नर दिखा देते, ये देखिए, ये भी रिजल्टेड जोड़ा है, रिजल्टेड जोड़ा है सर, ये बच्चे उड़ रहे हैं ऊपर इसी तरह, इसी हाल नीली आंख में, सर काले मुंह वाली छत वाली पट्टी है, वो काले मुंह वाला, हाँ जी आमिर असगर साहब, बहुत ही रिजल्ट है।
دم اس کی جناب خراب ہو گئی ہاتھ میں آنے سے, تو کبوتر جو وہاں بیٹھا ہوا تھا تو پوری بند دم وہ دکھا رہا تھا. یہ دیکھیں جی, یہ لے جانا بھائی بدر ہوا. اور کوئی کبوتر دکھائیں جی, کوئی شاندار سا جاندار سا خریدتے ہیں. فاض سلیمان آپ کو کال پہ نہیں لے سکتے کیونکہ ہم یہاں شارجہ پہ جو آپ کر رہے ہیں, اب جو اس کے بعد کبوتر دیکھیں گے نا وہ اس سے کم ہی ہوگی. واہ جی واہ, کیا ہاں کیسا. منتھلی ہائی پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں شارجہ سے آپ کے لیے یہ شوق انتہائی شاندار. دانش بھٹ صاحب ہمارے ساتھ یہ کبوتر دکھا رہے ہیں. جناب ارباب عظیم صاحب کے کبوتر ہیں جی جی, مادہ ہے, بہت زبردست جی مادہ. اور یہ کبوتر سارے جتنے بھی ہیں جی, عمران مانی صاحب اور دانش بھٹ صاحب سنبھالتے ہیں, ارباب عظیم صاحب کے کبوتر ہیں. اور وہ بتا رہے تھے کہ جی وہ اڑاتے ہیں, یہ پٹھا کون سا جی, اس کے بعد یہ مزہ نہیں آیا. پکڑے پکڑے, یہ اس کی چوتھی پیڑھی میں اب جانور کس کی پڑے گی, جالدار کی؟ نہیں نہیں, وہ جو دیکھے آپ نے ٹیڈی کبوتر, اس کو جالدار جس کو کہہ رہے تھے. اچھا یہ اس کی چوتھی پیڑھی ہے جو جالدار کبوتر جی, جس سے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ سب کی آل بنی ہے, اسی سے بنے ہیں. ہاں جی, یہ اس کی چوتھی پیڑھی میں اس وقت ہے تقریباً 7-7 کلی کا. یہ ان کی ماں, 1000 مادہ ہو نا تو یہ اکیلی ہوتی ہے. یہ ان کی ماں, یہ ان کی ماں ہے. کسی نے صحیح کیا, ماں ماں ہوتی ہے. اس کی ماں کی جو ہڈی ہے نا ابھی تک کسی کبوتر میں نہیں آئی, ایسی بات ہے کہ نہیں؟ میں نے آپ کو پہلے ہی کہہ دیا ہے ہڈی کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں. بہت زبردست. یہ سر جنرلی جو ہے نا بانکی ماتی ہے. میں کہنے لگا تھا کہ یہ رامپوری لگ رہا ہے, یہ بانکی ماتی اس طرح سے بالکل بلڈ جو رامپوری جو ہے نا وہ بھی آپ کو ایک دکھاتا ہے نا, مجھے فیل ہو رہا تھا اس میں. یہ بانکی ماتی ہے, یہ بانکی ہے لیکن اس میں پر ہے ٹیڈی. اس کے پر آپ نے کھولے آپ کو نمایاں کرے گی, یہ ادھر کھولے یہ آئے گا. یہ دیکھ سر, یہ ایک کہوں گا میں, ادھر سے ادھر ہو جائے گا, کلیئر نہیں آ رہی. یہ کبوتر بھی بہت اعلیٰ, نہیں دکھائے گا اپنا. چلو بہت زبردست کبوتر ہے, یہ بھی کامرہ بھائی مادہ, یہ بھی مادہ. جی بھائی یہ کبوتر دیکھ تو اپنے گھر کے کبوتر مجھے یاد آ رہے ہیں. اچھا جی, بٹسٹا یاد آ گیا. نہیں اور رائنو کی ماں, رائنو اس کی ماں ہے. وہ میرے گھر کی پٹی ہے, اس کی جو ماں ہے نا جی جی وہ انڈوں سے رہ گئی ہے, پرفیکٹ ویسے پوری ہے. اچھا جی, نہ اس کے جھول میں کوئی مسئلہ ہے نہ کچھ, وہ نا سیان کر گئی. صحیح ہے, وہ پہلے نیچے کمرے میں تھی, اب شفٹنگ کی اوپر کڈے بنائے تو وہ سیان کر گئی, اب نیچے سارے شفٹ ہو گئے کمرے. ہاں وہ رک گئے, اب وہ پتہ کیا کرتی ہے, یہاں بیٹھ جائے گی, نر اندر چلا جائے گا باہر آ جائے گا. کبوتر آپ کو دکھانا, اور اس 2 سال پہلے اس نے 2 انڈے دیے تھے, دونوں میں سے مادیاں نکل گئیں, وہ الگ ہے شکر ہے دونوں. چلو پھر تو ٹھیک ہے. ہاں یہ بھی انہیں میں سے, وہ کہہ رہا ہے میں سے. یہ بہت الگ کبوتر ہیں آؤٹ سائڈ. یہ لیں جی, کہاں تک لے کے جانا ہے اس کو؟ یہ لیں, اتنا
यार ये लंबे पले ये देखें कितना होगी ये कितनी है तकरीबन सवा फुट मैक्सिमम कबूतर का साइज देख लें जी कबूतर का साइज छोटा है और पल्ला बड़ा है जब सवा फुट है तो फिर ये एक फुट तो है तकरीबन ये देखें वाह ये और तीन उंगलियां बाहर ये बाबर भाई को दिखाना उनसे कहना जी वो कह रहे हैं वो एक गेट थे दो उंगल क्या कहना उनका ये देखें क्या चीज अली चलते हैं बस बाहर चलते हैं मेरे ख्याल काफी हो गए हम इनको जरा तस्वीरों का करें बंदोबस्त ठीक है जी उम्मीद करते हैं मंथली आइफ्लाइन पिजन मैगजीन के सेगमेंट उड़ाने पहचान में आपको ये शौक पसंद आया होगा दानिश बर्ड साहब का अरबाब अजीम मजरा और जनाब इमरान मानी ऑफ जेलम इनका शौक है और हम चलते हैं अब यहाँ से बाहर उम्मीद करते हैं ये शौक बेमिसाल शौक आपको पसंद आया होगा सबसे मज़ेदार चीज़ जो मुझे यहाँ पर लगी है वो जो चीज़ जो अच्छी लगी हाँ वो ये कि यहाँ पे बहुत ज्यादा तादाद है हाँ बोल दो बट्टा वही वाला कबूतर देख रहे हैं ये बाबर में मैंने स्पेशल भेजा आपके लिए ये भी देखेंगे इधर बोस की आंखें लाल नहीं है बिल्कुल बोस की आंखें पर ना ये यूं करके ये कि उसने पर खराब किया ये पकड़ा ना इसलिए ऐसा फहद सुलेमान साहब क्या पूछना चाहते हैं आप एक्सपर्ट से बहुत जबरदस्त बहुत अलग ठीक है बिल्कुल जबरदस्त नहीं जी इनको छोड़े आप यहीं पे ए वो खड़ा हुआ जाके सबसे ऊपर जिन उस्ताद मलक बाबर साहब जी वहाँ पे लगे हाँ तो यहाँ से अभी चलें इसको वीडियो को माइंड अप करते हैं ना फिर रिलैक्स होकर दो चार कबूतर देखते हैं जी नाजिन तो इस वक्त हम दोबारा से बाहर आ गए हैं इमरान मानी साहब और जनाब उस्ताद डॉक्टर जायद साहब ऊपर जाना है अभी चलें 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 नहीं जी ऊपर इनकी छत है इधर ये देखें जी ऊपर छत है यहाँ तो हम जाते हैं वाईफाई ऊपर आएगा ये देखें जी आजा जी ओपन ओपन हो गया नहीं जी अभी आपको लेके जाते हैं ऊपर और ऊपर भी इनके जो हैं कबूतर दिखाते हैं जी उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आएंगे मंथली हाइपलाइन पिजन मैगजीन के सेगमेंट उड़ाने पहचान में ये थोड़ा सा अंधेरा आपको सहना होगा क्योंकि ये इंडस्ट्रियल स्टेट है लें जी ये छत है छत पे हम आ गए इधर से नहीं इधर से नहीं वो मेन जो कबूतर फटेगी वो मसला नहीं है नीचे लो है सारा ये जी ये आपको यहाँ पे दिखाते हैं शहाब रिजवी साहब भी हमारे साथ है ले जी यार वैसे एक बात बताऊं यहाँ पे मेरा काम हो जाएगा अच्छा हाँ बस ठीक है सर ये सब निकाल रहे हैं बस उतर आ रहे हैं बस तस्वीर वाला जो है ना इंतहाई आसान हो जाएगा यहाँ मुझे लें जी आपको इनके बड़े कबूतर दिखाते हैं ये भी मेन जोड़ों वाले कबूतर हैं ध्यान रखना याद रहा हूँ जोड़ों से अच्छा यूं खुलता मैं खींच रहा हूँ दरवाजे को लें जी ये कबूतर आपको दिखा रहे हैं जनाब अरबाब अजीम साहब के आ जाए भाई जन ये जरा कस वाला कबूतर ऊपर छोड़ो नहीं मेरे अंदर मैं पकड़ता हूँ ये पकड़ो यहाँ आएगा ना मजा
यहाँ आपको दिखाएंगे कबूतर को पहले पकड़ के फिर उसको वहाँ पे छोड़ के। मंथली हाई फ्लाइंग पिजन मैगजीन के सेगमेंट उड़ाने पहचान में अरबाब अजीम मजरा जो आपने उनके नीचे कबूतर, काले मुंह वाला कबूतर देखा ना जी जी, ये इसके दोनों भाई हैं, एक ये एक ये हाँ। ये दोनों भाई ये देखे ना, वो माँ ने उसको छाप दे दी है थोड़ी जी। ये देखें, ये काले मुंह वाला जो कबूतर देखा था उसके भाई है, और ये वाला खड़ा है दूसरा कहाँ, उसी के पीछे वो गोल्डन के पीछे खड़ा है, ये सात हो गए दोनों, ये उसका भाई। और अब ये कबूतर जो आपको दिखाया ये देखें, क्या बात है, ये देखें यार, मेरा कैमरा नीचे से मंगवा लेना। और एक दो कबूतर यार, ये कबूतर कहाँ से आया जी सर? ये कबूतर, ये अपने ही कबूतर है सर। अच्छा नहीं नहीं बाहर रखो। ये देखें जी कबूतर, लहीम शहीम कबूतर है पूरा, ये सीने पर कमाल गया है। मैं कह रहा हूँ ना तस्वीर, ये है जगह तस्वीर लेने की, फटा है जिन का मगर, इसका नाम डाला हुआ है। अच्छा जी, ये जिन का मगर जो है ये पाँव क्यों नहीं खोल रहा सर? ये थोड़ा ना इसको मसला है, बीमारी है इसको, बंद रख दिखा जरा इधर। ये लें जी, ये क्यों तो? ये जरा थोड़ा इसको मसला है, इसलिए मसला इसका हल कर देंगे, मादी देंगे ना इसको, ठीक हो जाएगा। ये ऐसे ही करेगा सारी जिंदगी, जो मर्जी कर लें, इसने ये करना ही करना है। बहुत आला कबूतर जी, यूं दिखाई दे, ये बाबर भाई को दिखाना है। रेसर्स जो ना अच्छा बनिया भी है, लग भी रहा है, देखो लगता है बड़ी बड़ी मोटी। ये जरा कौन सा कह रहे हैं? ये वाला उसके पीछे, ये ओह क्या बात, बड़े अथे हुए मैं इस कबूतर, गूंगू कर रहा मेरे हाथ में। ये इसका बेटा, इस कबूतर का, इसी कबूतर का पट्टा है, ये उड़ रहा था, ये लकवे में आ गया इसलिए मैंने रोका। जो आपने 62 देखे ना नीचे, उनमें से एक बैठाई है ये भगवान कसूरी सलाह। ये किसके शोल्डर पे छाप है? वो आगे कॉर्नर ये, यही ना ये 62 यार बहुत। ये जो आप लाल अंक देख रहे हैं ना, ये कुछ इनमें से भी है, गोल्डन और ये मिक्स कर दो। दुबई में कौन सा कबूतर ज्यादा उड़ता है? अभी तक जितनी छतों पे गए हैं जी, टैडी कबूतर ही ज्यादातर हमें देखने को मिला है आजकल के हिसाब से। हाँ जी, क्यों जी? यही मिलेगा बस, बोलो एंड करें वीडियो। हाँ जी, एक आखिरी कबूतर दिखाएं मेरा मेन। कौन सा? ये पकड़ा सफेद कान वाला। अच्छा, ये कबूतर, यही कबूतर इधर यूएई में उड़ते हैं और यही कलर के उड़ते हैं, सही है। ये माशाल्लाह जेठ में 6-6 बजे 6:30 बजे इसके पल्ले देखें बस,
लें जी ये दिखाएं जी, कह रहे हैं जी ग्रेट लगा हुआ लेकिन इसकी खूबसूरती नहीं। अच्छा जिनकी तस्वीरें खींचे वो भी यहीं पे? यही नीचे से हैं जो थोड़े नीचे हैं थोड़े ऊपर, देखिए कथई पल है। ये कबूतर हैं जी जो उड़ते हैं। ये अरबाब अजीम साहब की छत पे इस वक्त, अरबाब अजीम मजरा की छत पे इस वक्त हम शौक करवा रहे थे आपको मंथली आइफलाइन किचन मैगजीन के सेगमेंट उड़ान पहचान में। और हम बहुत शुक्रगुजार हैं जनाब दानिश भट साहब के कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से चंद लम्हात हमारे लिए मुख्तस किए, और उस्ताद डॉक्टर जाहिद साहब के भी, और इमरान मानी साहब जो कि जेलम से ताल्लुक़ रखते हैं उनके भी। उम्मीद करते हैं आपको ये कबूतर पसंद आए होंगे, मुझे तो बहुत पसंद आए हैं। ख़ास तौर पर आज ये शारजा दुबई की चौथी छत आपको दिखा रहे हैं। हर छत पे एक से बढ़ के एक कबूतर नज़र आ रहा है, और इस छत पे और इससे पहले जो छत पे देखे हैं कबूतर, वो कबूतर वाकई एक कहने के मैं अब क्या कहूँ उनके बारे में कि एक बहुत ही आला और नायाब कलेक्शन है। सबसे मेन चीज़ जो दानिश भाई की मेहनत में नज़र आई है, यहाँ पर भी वहाँ पर भी एक जैसा बॉडी स्ट्रक्चर और एक जैसा पर। ये मैंने वहाँ पर भी इनको कहा था, यहाँ पर भी मैं इनको कह रहा हूँ कि पर की क्वालिटी, पर का स्टाइल, डिज़ाइन, हर चीज़, मतलब वो देखने में हर कबूतर का जिसका भी पर खोल लें किसी भी उससे नस्ल से ताल्लुक़ रखता हो, उन्होंने पर एक ही रखा है, एक ही है बिल्कुल। और इसी तरह का इनका बॉडी स्ट्रक्चर, बहुत मज़ा आया यहाँ शौक करने का। इसके साथ ही अपने दोस्त अपने होस्ट कामरान अब्बास को यहाँ से दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।